अरे यार पप्पा तू ही कवर में लटका यार तुम्हें छोड़ काओ दिखा ना बक सारे लोग को उल्टा नहीं खसिया ना आवत रहा मेरे कहां गए अरे जाओ नाश नहीं कहे हमारा कहां गए चल हम जाओ नाश नहीं अरे यार सभी को इलाज गलती कर आओ ये उल्टा नहीं तो उतारे हैं अरे हम गलती करें कहां गए अब की काट नहीं जावा यार तुम परेशान कहिए तो हर बार क्या कहे उतारे हम अरे गलती करें यार डॉक्टर साहब कहाँ हैं? डॉक्टर साहब होता है गाय लेटो इतना क्या करत है बांध दिहान अब तू कहूं नहीं जाबो हम डॉक्टर का ब्लाक लेके आई था बताओ साहब दहिया बांधे मुंह बांधे चाहिए तब अरे चूतिया ससुर मुंह नहीं बांधिस दहिया बांध गए चलो डॉक्टर साहब ही का हुआ ये नहीं मालूम नहीं। अरे बड़ा कीमती चीज है तुम्हारे बाप के लिए मंगाया इसको पिला डाला तो लाइट जिंगल आला चलो चलो अरे यार पापा ये कौन है पड़ा उठ जाओ डॉक्टर साहब जाओ आयो डॉक्टर तो यार लेटा इसको ये साला ये क्या दे रहा भाई कहां गए ये साला इधर दवा सुला इसको सुला ए बाबा उठी बाबा तेरा कपड़ा किधर गया अरे डॉक्टर साहब हम कहाँ जानी तुम्हारा बाप लेके गया अरे कपड़ा लेके आ अरे पापा लेके हम कहाँ जानी कपड़ा लेके आ अरे तब हम कहाँ जानी आप बेटा परेशान कर दिया हम लेके आए कुल तो सही है तो खसिया का है आवत है बाबू अरे यार पापा तू यहाँ कहाँ आएगा अरे डॉक्टर साहब का कपड़ा कहाँ ले गया चलो कहाँ गए पापा अरे यार कहाँ भाग गए बताओ ये गाड़ी हो डॉक्टर साहब कितनी गंदी है वहां तब बस हमारे अखियों फुरकत है साफ अरे यार पापा यही क्या करा था यार तू खांसी की दवाई करावे आओ अरे यार गाड़ी इतना गंदा अरे है तो बहुत बढ़िया सफाई पैसा मिला था सब गंदा है मर्दे अरे वह कहाँ चढ़ा भाई उतरो यार अरे यार शीशवा गंदा कुछ नहीं गंदा उतरो चलो कहाँ गए पापा अरे यार हमार कपड़ा वपड़ा लेके भाग गया कैसे हम जाई अरे बाऊ अरे डॉक्टर कपड़वा ले गया हमारा कपड़वा ले गया ये ठंडिया मार डर का पापा